सरबत दा पला चैरिटेबल ट्रस्ट वालों लोड़वंदा दी मदद की गई। तो जिस तरह अं सारे जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश के चाहे वह कुल्लू मनाली से चाहे शिमला से चाहे मंडी से बुरी तरह तूफान आए, पानी आए, बदल फटे, बिल्डिंगा दिल्डिंगा धस गई, सड़क बैठ गई, पहाड़ा के पहाड़ गिर गए। उत्थे जो भी तबाही मची मीह दे नाल बारिशां नाल उह सारा पानी जिहड़ा सी बाद च भुगतना किहनूं पिया पंजाब नूं। क्योंकि सारा पानी जिहड़ा है उधरों ब्यास दरिया सतलुज दरिया हकड़ा डैम ते ब्यास डैम तो उत्थे पानी आया। तो यह नौबत आ गई कि जिहड़ा पानी सी ओवरफ्लो हो गया और सेफ्टी परपज करके उन्होंने गेट खोलने पैंदे आ। गेट खोले तो पानी की मार सारा सारा एरिया है ज़्यादा जरा अफेक्टिव एरिया जिसे अभी खड़े हैं इसलिए ये एरिया ज़्यादा जरा फूलपुंजा हो गया, पट्टी हो गया, तरन तारण है, सुल्तानपुर लोधी नाल का एरिया। तो यह सारी बैंड से कुछ एरिया जिसके बाद ब्यास चोरों ने 2-2.5 लाख फीस में पानी छड़िया तो गुरदासपुर की जमीन मार दिया। डॉक्टर SP सिंह ओबराए वालों फिरोजपुर के हर प्रभावित खेतरां दा दौरा, 350 क्विंटल मक्की का अचार भी वंडिया। डॉक्टर ओबराए हड़ां दे पानी विच डुब्बे व्यक्तियों के परिवारों नूं मिले 2500 रुपए हर महीने की मदद ते मृतक की लड़की की 12वीं तो बाद की पढ़ाई का सारा खर्च देण दा कीता ऐलान। दारेवाला बंध ते 2.5 लाख रुपए की मिट्टी पवा के देण दा भी कीता ऐलान। हड़ां कारण प्रभावित होए घरां दा काम जल्द ही शुरू होएगा, यह कहना सी डॉक्टर SP सिंह ओबराए दा। पूरी दुनिया अंदर मानवता के मसीहे वजो जाने जाते सरबत दा भला चैरिटेबल ट्रस्ट के बानी डॉक्टर SP सिंह ओबराए वालों फिरोजपुर के हड़ प्रभावित इलाकों का दौरा किया गया। डॉक्टर ओबराए के इत्थे पुजन से जिला फिरोजपुर की सरबत दा भला टीम ने डॉक्टर ओबराए का शानदार स्वागत किया। इस दौरान वह सतलुज दरिया से बने दारेवाला बंध से गए जो हड़ां कारण रुड़ गया सी ते उत्थे बंध बंधन की जो सेवा चल रही थी सेवादार नाल गलबात की। डॉक्टर ओबराए वालों इस बंध बंधन विच अपना योगदान पाते हुए बंध से 2.5 लाख रुपए ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਪਵਾ ਕੇ ਦੇਣ ਦਾ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸੇ ਬੰਧ ਤੇ ਹੀ ਪਿੰਡ ਮੰਨੂ ਮਾਛੀ ਦੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਜਿਸ ਦਾ ਮੁਖੀ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਕੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਗਵਾ ਬੈਠਾ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਹਰ ਮਹੀਨੇ 2500 ਰੁਪਏ ਦੀ ਮਦਦ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਵੱਡੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ 12ਵੀਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲਾ ਖਰਚ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਪਿੰਡ ਮੰਨੂ ਮਾਛੀ, ਗੱਟਾ ਦਲੇਲ, ਜਮਾਲੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਹੋਰ ਹੜ੍ਹ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ 350 ਕੁਇੰਟਲ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਮੱਕੀ ਦਾ ਅਚਾਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਾਕਟਰ ਬਰਾਏ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੁਕਸਾਨੇ ਗਏ ਪਿੰਡ ਧੀਰਾ ਘਰ ਨਿਹਾਲ ਲਵੇਰਾ ਟੱਲੀ ਗੁਲਾਮ ਅਤੇ ਮੁੱਠੀਆਂ ਵਾਲੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਏ ਜਿੱਥੇ ਡਾਕਟਰ ਬਰਾਏ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਵਿੱਚ ਰਾਹਤ ਸਮੱਗਰੀ ਭੇਜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ। ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਡਾਕਟਰ ਬਰਾਏ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਔਖੇ ਵੇਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਕੇ ਮਦਦ ਕਰਨ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਡਾਕਟਰ SP ਸਿੰਘ ਓਬਰਾਏ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਰ ਕਾਰਨ ਜੋ ਘਰਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਨੁਕਸਾਨੇ ਗਏ ਮਕਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 700 ਤੋਂ ਵੱਧ ਫਾਰਮ ਭਰ ਕੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਧਾਇਕ ਜੀਰਾ ਸ੍ਰੀ ਨਰੇਸ਼ ਕਟਾਰੀਆ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਟਰੱਸਟ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਤਨਾ, ਮੈਡਮ ਅਮਰਜੀਤ ਕੌਰ ਛਾਬੜਾ, ਸ਼ੰਕਰ ਕਟਾਰੀਆ, ਬਹਾਦਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ, ਲਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਰਮੂਵਾਲਾ, ਵਿਜੇ ਕੁਮਾਰ, ਦਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਛਾਬੜਾ, ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਰਾਏ, ਪ੍ਰਦੀਪ ਬਹਿਲ, ਜਗਰੂਪ ਮਾਨ, ਕੀਰਤ ਪੇਂਟਰ, ਹਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟਾ ਸਰਪੰਚ ਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਪੰਚ ਸਰਪੰਚ ਤੇ ਹੋਰ ਪਤਵੰਤੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਵਿੱਚ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਦੇਖੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕੁੱਲੂ ਮਨਾਲੀ ਸੀ ਚਾਹੇ ਸ਼ਿਮਲਾ ਸੀ ਚਾਹੇ ਮੰਡੀ ਸੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂਫਾਨ ਆਏ, ਪਾਣੀ ਆਏ, ਬੱਦਲ ਫਟੇ, ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਧਸ ਗਈਆਂ, ਸੜਕਾਂ ਬੈਠ ਗਈਆਂ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਪਹਾੜ ਗਿਰ ਗਏ। ਸੋ ਉੱਥੇ ਜੋ ਵੀ ਤਬਾਹੀ ਮੱਚੀ ਮੀਂਹ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਬਾਅਦ ਚ ਭੁਗਤਣਾ ਕਿਹਨੂੰ ਪਿਆ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਧਰੋਂ ਬਿਆਸ ਦਰਿਆ ਸਤਲੁਜ ਦਰਿਆ ਹਕੜਾ ਡੈਮ ਅਤੇ ਬਿਆਸ ਡੈਮ ਸੋ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਆਇਆ। ਸੋ ਇਹ ਨੌਬਤ ਆ ਗਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਸੀ ਓਵਰਫਲੋ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਸੇਫਟੀ ਪਰਪਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੇਟ ਖੋਲ੍ਹਣੇ ਪੈਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਗੇਟ ਖੋਲ੍ਹੇ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮਾਰ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਏਰੀਆ ਆਇਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਫੈਕਟਿਵ ਏਰੀਆ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਇਸਲੇ। ਸੋ ਇਹ ਏਰੀਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਪੱਟੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਹੈ, ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲੋਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਏਰੀਆ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਬੈਂਡ ਸੀ ਕੁਛ ਏਰੀਆ ਜਿਸਦੇ ਬਾਅਦ ਬਿਆਸ ਚੋਰਾਂ ਨੇ 2-2.5 ਲੱਖ ਉਸ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਛੱਡਿਆ ਅਤੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰ ਪਈ ਕਾਫੀ। ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰ ਪਈ ਉਹ ਪਈ ਹੈ ਪਟਿਆਲਾ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਘੱਗੜ ਦਾ ਪਾਣੀ ਆਇਆ ਉਹ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਅਤੇ ਵੱਡੀ ਨਾਲਾ ਸੀ ਉਹ ਗਿਆ, ਅਰਬਨ ਸਟੇਟ ਫੇਸ 2 ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੋਸ਼ ਏਰੀਆ ਉੱਥੇ 6-6 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਸੀ।
सो उस टाइम दे विच सरबत दा भला ट्रस्ट वालों शुरुआत की गई। सब तो पहला कुक्ड फूड जिहड़ा सी जिहड़े पैकेट दिते गए, उस चार रोटियां सब्जी सुकी अचार ते एक एक लीटर पानी की बोतल। सो ये जिहड़ा सारा उत्थों शुरू करके फिर अगे चलता रहा कर इन्हां एरिया विच भी साडा सारा होया। अज इत्थे असीं खड़े हां इसलिए इत्थे भी सब तो पहला जिहड़ा पशुओं का चारा सी, क्योंकि ये चीज़ महसूस की गई सी कि बाकी तो सब चल रहा है, राशन पानी भी चल रहा, मच्छरदानियां हो गई, तुहाडियां तरपालां हो गई, दवाइयां हो गई, यह सब आ रहा है, लेकिन इस बार पशुओं के चारे की जी है ज़्यादा लोड़ पई है। तो ट्रस्ट वालों पहले दिन तो ही पहला जो ट्रक सड़ाया से 35 टन का वो इसे जगह पर आया जितने जरा वो वंडिया गया। उस तो बाद सेवा कंटिन्यू जारी है, चाहे पट्टी भी जा रही है, साडा फिरोजपुर जा रही है, तरन तारण जा रही है, तो मानसा एरिए भी गई है, गुरदासपुर भी। ये साडा कल जरा असी 40 पिंड जोड़े ने तुहाडे उधर अपने चलते फाजिलका साइड उत्थे सुर दौरा करके आए, उत्थे 40 पिंड जोड़े लबेट च आए और अज भी उत्थे 4-4, 6-6 फुट पानी खड़ा हुआ उत्थे। सो उत्थे भी पशुओं का चारा जरा कल शुरू कर दिता गया। ये तो चलो ये तो नाल नाल चल रहा है, साडे बजट है फिक्स किए कि यह जो चारा देना या होर जो फैसिलिटीज देनिया सी, क्योंकि हुण जिदा जिदा पानी उतर रहा है तुहानू हुण दवाइया की लोड़ पै रही है, वो भी असीं नाल नाल कंटिन्यू जारी की हुई है। मेन जिहड़ा ट्रस्ट वालों देखा गया कि घरां दी बड़ी लोड़ है, घर गिर गए ने, कई दियाँ छत्तां गिर गईयां, कई दियाँ दीवारां क्रैक हो गईयां, कई दे फर्श उड़ गए, मतलब सारा कुछ देख के असीं फिक्स स्कीम बनाई सी कि इहदे चों असीं कमेटियां बना दित्तियां जिहड़ियां कि यह तय करनगियां। विजिट करके पहला साड़ी टीम जाएगी, टीम तो बाद साड़ी 3 मैंबरी कमेटी है, फिर एक होर मेन कमेटी है। सो 3-3 वारी असी निरीक्षण करके पूरा फिर देखांगे कि ताजो सही घर नूं सही बंदे नूं जिहड़ा वो असी हैल्प करा सकीए। पटियाला डिस्ट्रिक्ट च पानी सब तो पहला उतर गया, वो पानी उतरन नाल की होया कि सानूं सही पता लगे कि कितने कितने घर टुटे ने। हुण आ जिहड़ा एरिया इहदी भी वारी आएगी, लेकिन अजे नहीं, अजे टाइम नहीं है। हुण असी परसों सोमवार तो पहला उस पटियाला डिस्ट्रिक्ट रोपड़ डिस्ट्रिक्ट से मकान शुरू कर रहे हैं जिहड़े बनाने। उहनां दे विच मैं दसना चाहांगा कि जो असी सर्वे किया सारा, जिदा साढ़े को 1000 के करीब एप्लीकेशन आई है, सिर्फ 5% घर वो ने जिहड़े कि बिल्कुल टुट चुके ने, खत्म हो गए, वो सानू नवे बना के देने पैणगे। उस तो बाद 15% साढ़े घर, 15-18% वो आते हैं जिन्हें 50,000, 60,000 या 1,00,000 रुपया खर्चा होएगा, तो वह असी उन्होंने रिपेयर कर देंगे। 80% घर साढ़े वो ने जिन्हें सिर्फ 10,000, 15,000, 20,000, 25,000 इन्ना खर्चा, क्योंकि किसी की त्रेड़ा पै गई, किसी का प्लस्तर होने वाले, किसी के फर्श या चार वाले पैने हैं। सो यह जो काम है सारा ये साड़िया जो कमेटियां सारिया कायम हो चुकिया ने, जरूर कर सकते हैं पानी उतर जाए तो फिर साड़िया आने। एक दारे वाला बन ते तुसीं गए सीगे अज्ज, उत्थे भी कुछ ऐलान करके हो जी की सी जी? देखो यह जिन्हें भी एरिया मैं नाम ले रहा है सारे जी पानी ने मात बुरी तरह मारी है। हुण इस एरिया आपां देखिया वाकई कि ज़्यादा मार जिहड़ी वो किसानां नूं पई है, हुण कितना मुआवजा मिलता उन्हां नूं बाद दी गल है, लेकिन अज जिहड़ा जो उन्होंने खर्च किया उन्ना भी उन्होंने बराबर नहीं हो रहा, पूरा नहीं मिल रहा। दो बारी झोना ला चुके हैं, लेकिन अज देखो तुसीं झोना नजर नहीं आता, ये फसल तो गई इन्हां दी। अच्छा मैं भी देख रहा कि हुण अगली जिहड़ी फसल है वो बिजाई लई भी बड़ा बहुत मुश्किल पेश आ गई। उत्थे असीं गए उत्थे बन मार रहे हैं, लोग सेवा कर रहे हैं। मैं ट्रस्ट वालों भी जिदा हम मिट्टी की गल कर रहे थे कि मिट्टी सानू मिल नहीं रही, दोनों आ रही है, जो सानू मुल खरीदनी पै रही है। सो 2.5 लाख रुपया मैं देख आया उत्थे मिट्टी वास्ते कि तुसीं अपने टिप्पर ला के, जिन्ने क टिप्पर साढ़े पैंदे ने पा के, तो असीं 2.5 लाख की मिट्टी उत्थे पा दी है। एक उसे बच्चा सानू मिलिया जिहड़ा जिहड़े कि पिछे उहदे फादर जिहड़े कि दुबई हुंदे सी, ड्राइवर सी मुंडा, उत्थे उहदी उह बचांदे जांदे उहदी डैथ हो गई सी उत्थे। सो उहदी बेसिस आई है, इनकम का कोई सोर्स नहीं उन्हों का, एक बेटी है वड्डी जिहड़ी 12वीं च पढ़दी है, एक बच्चा छोटा। सो वो बेटी ने समझाया, बेटी कह रही थी कि मैं 12वीं कर रही हाँ, उस तो बाद मैं बाहर जाना है।